हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आदित्य ट्रैवल डायरीज। आउ किसी कारणवशतः चैनल वीडियो आसी पार नथला रेगुलारली, तो एबे से गुड़ा सब सॉल्व हो जाइए। पुणी आमर जमती चैनल वीडियो आसे रेगुलार जमती आसिया कथा सेमती आसीबो। आउ देखि पारथि मो साइड रे अछि 8 लेन हाईवे। एडा होछि मार्साघाई रो क्रॉसिंग। सेपटू आपण माने मार्साघाई रु केन्द्रापड़ा टाउन को जाई परिबे। आउ एमती सीधा चंडीखोल बैक रे आमर रहिला पारादीप। तो चलोन जिबा। आज मुझे कही गाड़ी सर्विसिंगटा करार अच्छे आग को, तो आज गाड़ी सर्विसिंगटा करवा सांग देखिए। यहाँ हूँ ओडार सर्वप्रथम 8 लेन हाईवे। एगुड़ा सब कम्प्लीट हो जाए। तर सीनटा खाली केमी लगुच देखो। कार अच्छी स्पीड लिमिट 100 आउ हेवी व्हीकल 80। बाइक रो जाए किसी मेंशन है। यहाँ हूँ NH53 पूरा मुझे आपको देखी। एगुड़ा सब कलर हो नाला, कंस्ट्रक्शन चली लाइट घरिया किसी लगी नाला। एबे टोटाली कंप्लीट हो जाए। लाइट घरिका भी लगी जाए। आपने देखिपे कौ टाइप नजरियाटा आसार फास्ट 8 लेन हाईवे पूरा टोटाल एत क्लीन अच्छी जे हाथ पकईकि खाइबे रोड देखिए। आउटा आम आगर अच्छी हजारी। यहाँ हूँ हजारी छक। या भितर आम आसी पहुँची जाइए गोपर। एगुड़ा ए कम चली देखिपे केम सब हो। चलो जीवा आम दुहुरिया एपटे साइड गुड़ा देखिपे केमती कम हो सब। आउटे सिंगल लेन अच्छी। यहाँ हूँ गोप जोटि आमर परिया मार्केट भी पड़े। देखिए आम जीवा केन्द्रापड़ा हूँ राइट साइड, लेफ्ट साइड गोटे पिकनिक स्पॉट अच्छी। सेटा हूँ सखी बट। सेटा को आम के एक्सप्लोर करी आपको देखी। एमती किसी सीन आपको ये देखा मिल। एगुड़ा सब ए कम चली पट साइडटा हूँ केन्द्रापड़ा जावा बाट टाउन को जावाई बाट। आम ए सीधा दुहुरिया। गोटे साइड गुड़ा देखिपे केमती कम हो देखो। एमती किसी सीन आपको देखा मिल। गोपर फ्लाईओवरटा कम होनी, आउ बाकी सब कम हो जाए। आमर पड़ो सामसुंदरपुर गोड़ा। सामसुंदर पर आसीज आमर दुहुरिया। तो चलते जीवा। एबे आम आसी पहुँची जाइए सामसुंदरपुर। एटा हूँ सामसुंदरपुर फ्लाईओवर। राइट साइड आमर पड़े केन्द्रापड़ा टाउन। लेफ्ट साइड आपने करलपाटना भी जापर। देखते एपट साइडटा कंप्लीट होनी। एपट साइडटा कंप्लीट हो जाए। तो सिंगल लेन एटा सॉरी 4 लेन गाड़ी एपटू आसुँच जाऊँ। फ्लाईओवरटा सेपट साइडटा कंप्लीट होनी। आम फाइनाली पहुँची जाइए आसिक दुहुरिया। आपण मैंने केन्द्रापड़ा जापर लेफ्ट साइड नहीं कि राइट साइड को सालेपुर 30 किलोमीटर, चंडीखोल 35 किलोमीटर। आउ सीधा जाइए राइट साइड ने चंडीखोल भद्रक भी जापर। ये देखिपे यहाँ हूँ दुहुरिया केन्द्रापड़ार प्रवेश द्वार कहले चले। कहीं जो आम कटक साइड आसू, कटक चांदपल्ली रोड देखिए आसू, यही पटर साइड ही आम केन्द्रापड़ा टाउन को एंटर कर। तो चलो जीवा देखा 8 लेन होगापर केन्द्रापड़ार प्रवेश द्वारटा केमती लगुच। ये देखिए एमती तो ये रोड कम सब चली सरीनी। देखो रोड कम चली सब सरीनी। तो चलो जीवा देखा। खाली आमर देखार अच्छे केन्द्रापड़ार प्रवेश द्वारटा एबे केमती लगुच। देखिए आगू कम सब चली रोड साइड गुड़ा सब कम चली। सेपट ऊपर साइड गुड़ा फ्लाईओवर कम होनी। फ्लाईओवर हो गले भी गाड़ी चल प्रचल होनी। एबे आम फाइनाली पहुँची गले दुहुरिया। देखिपे यहाँ हूँ दुहुरिया। आउ
एपट साइड रे बाट भी अच्छी आपण मैंने चाहिए जापरेंगे चांदवाली लेफ्ट साइड आम रही कटक आउ राइट साइड केन्द्रापड़ा टाउन भी लोक मैंने आसुन सब सेपट साइड बाट अच्छी जा देखा आईटा हूँ केन्द्रापड़ार प्रवेश द्वार मत कहीं यहाँ खास लगुनि एत कहीं केन्द्रापड़ार प्रवेश द्वार कहले यही गोटाई को कहले बुझाए कहीं एपट साइड रहा कटक रोड देखिपे गोटे गाड़ी जीव कहीं लगुनि बुले पलैया देखो मत कहीं खास लगे कहीं मोर केन्द्रापड़ा जिला को प्रवेश द्वार कहले ये गोटाई को भी बुझाए बुझीपार जदि एटा को एमती एत सरू कर दिगला जितेबाला कटक चांदवाली रोडटा आमर जो संप्रसारण हम एवं 2 लेन अच्छी 4 लेन हम तो से ही करा पड़ो ना नहीं ताकू भी चौड़ा करा पड़ो जो 4 लेनटा हम तो आम चाहूलु केन्द्रापड़ावासी कि माने प्रवेश द्वारटा किसी यही प्रकार हो कि देखला टाइप भाया हो किंतु एटा मत कहीं ठीक लगुनि यहाँ केन्द्रापड़ा जिलावासी कमेंट माध्यम जनातु आपण मानक जब ठीक लगुव आपण जिलार प्रवेश द्वारटा किसी यही प्रकार से मोर किसी कहबार ना एपट साइड अंडर क्रॉसिंग गोटे अच्छी आम एपट साइड रे जापर देखते छोट छोट माने अंडर क्रॉसिंग सब होती तो मुझे सेपट साइड रे आसुली रिटर्न कली आम जा लेफ्ट साइड केन्द्रापड़ा टाउन आउ एटा देखो यहाँ हूँ केन्द्रापड़ार प्रवेश द्वार कह गले भी चले कहीं जब आपण मैंने कटक साइड आसते यही 53 NH 53 देकी ही केन्द्रापड़ा टाउन को आपण मैंने जापरेंगे केन्द्रापड़ा जिलार यहाँ प्रवेश द्वार कहले भी चले हेल्ले मत यहाँ कहीं ठीक लगुनि कहीं आम केन्द्रापड़ावासी आशा करूँ कि आम जिलार प्रवेश द्वार किसी देखला भाया हो कहीं जो आमर ये रोड टी ए सेपट साइड रे सिंगल रोड होगी अच्छी माने 2 लेन होगी अच्छी जदि भविष्य में इन फ्यूचर से 4 लेन हुए तो संप्रसारण कला बेले आमर ये जो प्रवेश द्वारटा अच्छी NH 53 तो सहीटा भी संप्रसारण हवा ना ना जदि आमर एतिक सरुरे भी संप्रसारण होची तो सेटा आमको केमती लगे आप केन्द्रापड़ावासी मैंने कमेंट माध्यम जनाते जदि ए प्रोब्लेम ना आपर मत भी किसी कहबार ना कि मुझे चाहूँगी आम केन्द्रापड़ा जिलार प्रवेश द्वार किसी देखला भाया हो कि मत डिसअपॉइंट करुँचे आम जाऊे केन्द्रापड़ा टाउन आड़ को 3 मुहाणी आम राइट साइड किसी व्यू आपको देखा मिल NH 53 रु केन्द्रापड़ार जोहरिया 3 मुहाणी आसवा यहाँ हूँ केन्द्रापड़ार ऑटोनोमस कॉलेज देखो केन्द्रापड़ा एवं माननीय मुख्यमंत्री डिक्लेयर कर यूनिवर्सिटी होगा जाऊँगी विश्वविद्यालय होगा जाऊँगी केन्द्रापड़ार विश्वविद्यालय होगा जाऊँगी आउ विश्वविद्यालय नाटा कौन रौनटा ठीक लगे आपने कमेंट माध्यम जनाते यहाँ हूँ केन्द्रापड़ार 3 मुहाणी आम आसीगले राइट साइड केन्द्रापड़ार 3 मुहाणी स्क्वायर देखते आम रंग साइड आसचु यहाँ हूँ बुलेट शोरूम रॉयल एनफिल्ड शोरूम और ता साइड अच्छे बुलेट गैरेज बुलेट गैलेरी देखिए तो ये आम कम करवा
जो